बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज तकरीबन 40 घंटे से ऊपर हो गया है कराची में बारिश कंटिन्यूसली चल रही है, बारिश हो रही है। हमारा कराची का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसमें कैपेसिटी ही नहीं है। मैं 3 सालों से ये बात कर रहा हूँ, कैपेसिटी ही नहीं है कि इस किस्म की बारिश को वो बर्दाश्त कर सके। ये मैं सिंध गवर्नमेंट से, सीएम साहब से थ्रू मीडिया 3 सालों से बात कर रहा हूँ कि सीवरेज का डिस्पोज़ल को बेहतर करें, कचरे के डिस्पोज़ल को बेहतर करें। हमने केएमसी ने 1 हफ्ते पहले ये काम शुरू किया था। अल्लाह का शुक्र है कि नाले ओवरफ्लो नहीं हो रहे हैं। नाले कहीं ओवरफ्लो आपको नज़र नहीं आएंगे। 1 हफ्ते पहले केएमसी ने चोकिंग पॉइंट्स क्लियर करना शुरू कर दिए थे, उसके रिजल्ट अच्छे आ रहे हैं हमें। ये जो पानी आपको सड़कों पर नज़र आ रहा है, इसका डिस्पोज़ल ही नहीं है। सारा सीवरेज लाइंस चोक हुई हुई हैं, पैक्ड हैं। ये पानी उस सीवरेज लाइन में नहीं जा रहा। जो छोटे नाले हैं डिस्ट्रिक्ट्स में जो आते हैं वो कचरे से चोक हुए हुए हैं। ये वजह बन रही है जो सड़कों में आपको पानी नज़र आ रहा है। अल्लाह का शुक्र है जिस तरह पहले आबादियों में पानी जाता था वो नहीं है, चंद आबादियों में पानी गया है। तो ये कोलैप्स है पूरा सिस्टम। सिंध गवर्नमेंट टोटल नाकाम। इससे ज़्यादा बड़ी मिसाल नहीं मिल सकती कि किस तरह से सिंध गवर्नमेंट नाकाम हुई है, क्योंकि ये इदारे जो केएमसी में होने चाहिए थे, बल्दिया में होने चाहिए थे, ये सिंध गवर्नमेंट ने 10 सालों से अपने पास रखे हुए हैं। बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी से लेके, वाटर बोर्ड से लेके, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड से लेके सारे महकमे सिंध गवर्नमेंट ने अपने पास रखे हुए, ना काम करती है ना करने दे रही है। मैंने आज इमरजेंसी तो 1 हफ्ते पहले मैंने कॉल की थी, अपने अस्पतालों में भी और अपने डिपार्टमेंट्स में भी। आज मैं फेडरल गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, अपील कर रहा हूँ। मैंने लेटर लिखा है मिनिस्टर पोर्ट्स एंड शिपिंग को, मैरीटाइम अफेयर्स को, कि केएमसी की कराची की मदद करें फेडरल गवर्नमेंट। मैंने लेटर अरसाल कर दिया है उनको, उनसे रिक्वेस्ट की है। पीएम साहब से रिक्वेस्ट करूँगा, पूरी कैबिनेट से रिक्वेस्ट करूँगा कि कराची की मदद के लिए आएँ। कराची में इमरजेंसी लगी हुई है इस वक्त। सिंध गवर्नमेंट टोटल नाकाम है। सिंध गवर्नमेंट ने एक इक्विपमेंट तक नहीं दिया हमें, किसी डिस्ट्रिक्ट को एक मशीन नहीं दी है। मीटिंग्स में ये डिसाइड हुआ था कि जिस डिस्ट्रिक्ट को इक्विपमेंट चाहिए होगा डिलीवर करेंगे। केएमसी की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मेरी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वो स्ट्रॉन्ग वाटर ड्रेन क्लियर करने के लिए है। अल्लाह का शुक्र है हमारे स्ट्रॉन्ग वाटर ड्रेन जो ड्रेन है वो हमने 80% क्लियर किए हुए हैं। कहीं पानी रुक नहीं रहा, कहीं ओवरफ्लो नहीं हो रहा। तो मैंने वो ख़त लिखा है, रिक्वेस्ट करूंगा फेडरल गवर्नमेंट से कि हमारी मदद करे, कराची की मदद करे। कराची फेडरल गवर्नमेंट को चलाता है।